मोस्टली एचपीएससी फील्ड में काम करने वाले लड़कों का ना एक चीज का बड़ा कंफ्यूजन रहता है। टीआर से एचपी में कैसे करना है और एचपी से टीआर में कैसे करना है। तो आपको मैं बता देता हूँ, ये चीज आपको हर जगह काम आएगा कि एचपी से टीआर में कैसे करना है। क्योंकि जो इक्विपमेंट आता है, मैन्युफैक्चरर जो आपको भेजता है प्रोजेक्ट में, वो एचपी में भेजता है। लेकिन क्लाइंट हमेशा टीआर में पूछता है, क्योंकि नॉर्मली वो सुनता है टीआर में है, और कई सारे क्लाइंट को एचपी के बारे में पता भी नहीं होता है। तो वो सीधा टीआर पूछते हैं कितना होता है। तो एचपी से टीआर में करने के लिए आपको क्या करना है, मान लीजिए ये आपका एचपी है, ठीक है। और एचपी से आपको टीआर में करने के लिए 0.8 से एचपी में मल्टीप्लाई करना, तो आपका टीआर आ जाएगा। ठीक है, जो भी यहाँ वैल्यू रहेगा, मान लीजिए एक्स एचपी है, ठीक है, तो ये टीआर कितना हो जाएगा, इसमें हम 0.8 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हो जाएगा 0.8 एक्स टीआर। मतलब जो वैल्यू होगा एक्स का वो मल्टीप्लाई हो जाएगा। ये हो गया आपका एचपी से टीआर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। ये बहुत जरूरत पड़ता है जब आप एचपीएससी फील्ड में है। तो दूसरा क्या है, एक जो पंप में एचपी होता है, जो आपको पानी उनी के लिए जो पंप होता है, वो एचपी डिफरेंट होता है। उसका उसको आप मत कीजिएगा, उसका अलग होता है। इसमें ये वीआरएफ में डिफरेंट होता है, एसी वाले फील्ड में डिफरेंट होता है। तो आपको हमेशा ये फॉलो करना है। और यही अगर आपको टीआर से एचपी में करना हो तो क्या करना है, टीआर से एचपी में करना हो तो क्या करना है, आपको डिवाइड करना है। टीआर को ऊपर टीआर रखना है और नीचे आपको 0.8 से डिवाइड करना है, तो एचपी आ जाएगा। मतलब अगर एक्स टीआर है तो एचपी में लाने के लिए एक्स डिवाइड बाय 0.8 एचपी। ठीक है, तो ये आपका है। तो ये चीज आपको हमेशा याद होना चाहिए। ठीक है, अब मैं आपको एक दूसरा चीज बताता हूँ। एक यूनिट हमेशा बीटीयू पर आवर यूज होता है। तो 12,000 बीटीयू पर आवर इजकल टू 1 टीआर होता है। ठीक है, मतलब कई सारे यूनिट जो फॉरेन वगैरह से आते हैं वो टीआर में नहीं लिखते हैं, वो बीटीयू पर आवर में लिखते हैं। लेकिन क्लाइंट क्या है, आपको टीआर में पूछेंगे। तो आपका जो भी उस पर बीटीयू पर आवर रहेगा, उसमें आपको ये 12,000 से डिवाइड कर देना है, वो आपका टीआर में आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए किसी यूनिट पे 24,000 बीटीयू पर आवर लिखा है। ठीक है, अब इसको टीआर में कन्वर्ट करना, तो आपको क्या करना है, इसको इससे डिवाइड कर देना है। ठीक है, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका 2 टीआर। ये सब यूनिट आपको बहुत जरूरत पड़ेगा जब अगर आप एचपीएससी फील्ड में। दूसरा मैं आपको बता दूं, एक होता है यूनिट किलो कैलोरी। चाइना में रहा है बहुत जगह, इंडिया में भी यूज करते हैं किलो कैलोरी। तो किलो कैलोरी जो होता है आपका, किलो कैलोरी जो होता है आपका, वो मान लीजिए क्या ये होता ही है, किलो कैलोरी पर आवर इजकल टू 1 टीआर होता है। ठीक है, अब कई यूनिट पे किलो कैलोरी में लिखा रहेगा, कई सारे बीओक्यू में किलो कैलोरी में लिखा हुआ रहेगा, लेकिन आपको सामने वाले को बताना किसमें है, टीआर में बताना। ठीक है, तो जितना किलो कैलोरी रहेगा उसको आपको इससे डिवाइड कर देना है। ठीक है, मान लीजिए आपका 6,048 किलो कैलोरी किसी यूनिट का है, कैपेसिटी है। ठीक है, तो उसका टीआर कितना आएगा, तो उसको आपको इससे डिवाइड कर देना है, इससे डिवाइड कर देना है। ठीक है,
तो ये आपका 2Tr आएगा। मोस्टली जो मैंने आपको बताया यही 3-4 जरूरत पड़ता है। अब जब आप HU वगैरह में जाएंगे तो वहां पे एक आपको अलग चीज सुनने को मिलेगा। जो एयर को जो मापते हैं उसको हमेशा CFM या CMH में नापते हैं HU का। CFM का मतलब क्या होता है? CFM का मतलब होता है, पहले मैं बताता हूँ CFM से CMH कैसे कन्वर्ट करते हैं। ठीक है, तो CFM से CMH कैसे कन्वर्ट करते हैं? तो CFM मतलब क्यूबिक फीट पर मिनट और CMH मतलब क्यूबिक मीटर पर आवर। ठीक है, मतलब ये फीट है, ये मीटर है और ये आवर है और ये मिनट है। ठीक है, तो इससे इसमें कन्वर्ट करने के लिए कैसे करते हैं? तो जो भी CFM रहेगा उसको आप 1.69 से डिवाइड कर देंगे तो CMH आ जाएगा। मान लीजिए x CFM है, ठीक है, तो उसको आपको CMH में कन्वर्ट करने के लिए x में डिवाइड करना है आपको, किससे? 1.69, तो वो आ जाएगा x डिवाइड बाय 1.69 CMH। ठीक है, अब ये CFM का मतलब अगर आप इंटरनली जाके देख रहे हैं होता क्या है तो आपको मैं बता दूं, मतलब क्यूबिक फीट पर मिनट। तो क्यूबिक फीट पर मिनट के लिए मैं आपको बता दूं, मान लीजिए ये बोल रहा है क्यूबिक फीट, मतलब उसका 3 डायमेंशन एक एक फीट का होगा। ठीक है, मतलब कोई बर्तन है या रूम का आकार है, बर्तन ही समझिए आप, ये भी 1 फीट है, ये भी 1 फीट है और ये भी 1 फीट है। इस आकार के बर्तन में एयर भर के हम फेंकते हैं तो 1 मिनट में इतना, इस आकार के बर्तन में जितना एयर हटेगा उतना एयर हम फेंकते हैं या कहीं डालते हैं क्या रखते हैं। इसका मतलब ये होता है, और इसका मतलब होता है 1 क्यूबिक मीटर, मतलब ये 1 फीट की जगह 1 मीटर होगा, 1 मीटर का डायमेंशन होगा, उसमें जो एयर हटेगा वो पर आवर में जाएगा। तो जब भी कोई डिजाइन होता है रूम का तो ये क्यूबिक फीट में या क्यूबिक मीटर पर आवर में करते हैं, दोनों आप बस यूनिट कन्वर्जन कर सकते हैं। इसीलिए आप सुने होंगे ACH। ठीक है, ACH का मतलब होता है एयर चेंज पर आवर। जैसे कि मान लीजिए आपका किचन वगैरह के लिए 6 to 10 ACH होता है। ठीक है, मतलब 6 मतलब अगर वो एरिया 1-1 फीट बाय है तो इतना वॉल्यूम जो है आपका 1 घंटे में 6 बार अंदर बाहर करेगा, मतलब रोटेट कर देगा 6 बार। तो आपको ये सारे यूनिट हमेशा HVAC फील्ड में जरूरत पड़ेगा और इस यूनिट को आप एकदम रट लीजिए, याद कर लीजिए। दूसरा आपको मैं बता दूं कि जब भी आप यूनिट कन्वर्जन करते हैं तो आप उसको एक बार क्रॉस चेक कर लें। ठीक है, जैसे आपने HP से TR किया तो TR से HP में भी एक बार करके देख ले, ताकि आप मतलब 2-3 बार जब आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो करके देख ले, ताकि आपको पता चल जाए जिस प्रोसेस में आप जा रहे हैं वो प्रोसेस सही है या नहीं है। ये तो मैंने आपको ब्रीफ बता दिया, डिटेल में नहीं बताया। आपको डिटेल में जानने के लिए माइल्ड गोजी पे जाना पड़ेगा, वहां पे कोर्स बाय करना पड़ेगा। और ऐसे छोटे छोटे जानकारी के लिए हमारे YouTube चैनल को आपको सब्सक्राइब करना होगा और उसमें एक बेल बटन है उसको दबाना पड़ेगा नोटिफिकेशन को तुरंत पाने के लिए। थैंक यू।